आज हम बनाएंगे, देखिए, पनीर लबाबदार। पनीर को पहले काट के इसे फ्राई कर लेंगे, हल्का नमक डालेंगे, हल्का हल्दी मिर्च, इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए कढ़ाई में तेल डाल के कुछ खड़े मसाले, जीरा, लौंग, मरीच, बड़ी इलायची वगैरह डाल के प्याज को स्लाइसेस के रूप में काट लेंगे। इसमें काजू भी डाल दिया हमने। ये टमाटर भी पीसेस के काट के डालेंगे। धनिया का पीछे का जो होता है, वो जो डांठी हम निकाल के फेंकते हैं, वो भी काट के डाल के अब इसे ग्राइंडर में पीस लेंगे। इस मसाले को इसे अलग रखेंगे। प्याज को बारीक काटेंगे। अब कढ़ाई में देखिए हम डाल के इसे भुनेंगे। ये हल्दी लहसुन का पेस्ट आ गया। टमाटर को भी बारीक काट के डालेंगे। ये देखिए बारीक कट गया। और इसमें नमक, धनिया, गरम मसाले, हल्दी, ये आ गया हमारा। देखिए शिमला मिर्च, इसे भी बारीक काट के डालेंगे। ये जो हमने पीस के रखा था वो भी ऐड कर देंगे। इसमें कद्दूकस के पनीर डाल देंगे। जो हमने तला था पनीर वो भी डाल दिया। कस्तूरी मेथी, ये देखिए मट के हमारा तैयार हो गया पनीर।